चलो अपने नाखून काट लेती हूँ। अरे चंपा, हाथ कट जाएगा। ये क्या कर रही हो? देख नहीं रहे, नाखून काट रही हूँ। हट, इससे थोड़ी नाखून काटते हैं। दोस्तों, मेरी माँ की दिमागी हालत सही नहीं है। वो पागलों वाली हरकत कर रही है। वह एक खतरनाक औजार से अपने नाखून काट रही है। अगर पापा वहाँ सही टाइम से नहीं पहुँचे होते तो ना जाने क्या हो गया होता। लेकिन अब मैं अपनी कलाकारी से अपनी माँ के लिए एक शानदार कैंची बनाऊंगा। दोस्तों, अगर आपको मेरी कलाकारी थोड़ी सी भी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट्स में अपना नाम बताना। दोस्तों, कैंची बन गई है। अब मैं देने जा रहा हूँ। ये देखो माँ, मैंने तुम्हारे लिए कैंची बनाई है। इससे नाखून काटो। अरे वाह, ये तो बढ़िया है।